Press the bell icon on the YouTube app to never miss a video of this channel. नमस्कार, मैं अर्चित गुप्ता। कोरोना महामारी के चलते कई भर्तियां अटकी हुई हैं, या मैं नहीं, वो आयोग कह रहे हैं जो 3 से 5 साल में एक भर्ती पूरी नहीं कर पाते। बिहार में चुनाव होने वाले हैं, ऐसे में अब छात्रों का सवाल यह है कि कोरोना में 3 दिन में चुनाव कराए जा सकते हैं तो सरकारी भर्ती की परीक्षा क्यों नहीं। आज एक बार फिर एसएससी के उम्मीदवारों ने ट्विटर पर आंदोलन छेड़ दिया। उम्मीदवारों की मांग है कि सीएचएसएल 2018 की परीक्षा की टाइपिंग टेस्ट की तारीख जल्द से जल्द जारी की जाए। टियर 2 परीक्षा पिछले साल सितंबर में कराई गई थी, यानी कि 1 साल हो चुके हैं और अब तक टियर 3 यानी कि टाइपिंग टेस्ट का कोई अता पता नहीं है। उम्मीदवारों का कहना है कि आयोग कोरोना का बहाना देकर कब तक परीक्षाओं को टालता रहेगा। आईबीपीएस समेत कई आयोग कोरोना में एग्जाम करा रहे हैं, तो क्या कोरोना सिर्फ एसएससी के लिए ही है। इस भर्ती की उम्मीदवार नीलू कुमारी ट्वीट कर लिखती हैं, हम सीएचएसएल परीक्षा की टाइपिंग टेस्ट की तारीख चाहते हैं। टियर 2 एग्जाम को हुए 1 साल हो गए हैं, हम और इंतजार नहीं कर सकते। एसएससी प्रक्रिया में देरी ना करे और व्यवस्थाओं में तेजी लाए। कुंदन शर्मा नाम के एक उम्मीदवार ट्वीट कर लिखते हैं, बिहार चुनाव 3 दिन में संपन्न और अगले 3 दिन में परिणाम। और सीएचएसएल 2018 के टियर 2 को पूरे हुए 1 साल हो गए, अभी तक टियर 3 यानी स्किल टेस्ट का कोई ठिकाना नहीं है। ऐसा क्यों। विवेक कुमार नाम के एक उम्मीदवार ट्वीट कर लिखते हैं, चुनाव में बिहार की 12 करोड़ जनता के लिए कोरोना नहीं है, पर सीएचएसएल 2018 के मात्र 36,000 छात्रों के टियर 3 यानी टाइपिंग कराने के लिए कोरोना है। छात्रों की ट्वीट से आप उनकी परेशानी और नाराजगी दोनों ही समझ सकते हैं। हमने एसएससी से संपर्क किया तो एक अधिकारी ने कहा एसएससी इस साल ही टाइपिंग टेस्ट का आयोजन करेगी, लेकिन पहले के शेड्यूल एग्जाम शुरू होने के बाद, यानी कि जो पहले एग्जाम शेड्यूल हैं जिनका कैलेंडर आया है वो सारे एग्जाम जब हो जाएंगे उसके बाद इस पर बात होगी। अधिकारी का कहना है कि नवंबर में टाइपिंग टेस्ट का आयोजन किया जा सकता है। खैर, यह जानकारी अनऑफिशियल है, उम्मीदवारों को ऑफिशियल नोटिस का इंतजार करना चाहिए। क्योंकि एसएससी कई बार नोटिस के मुताबिक भी काम नहीं कर पाता, तो अनऑफिशियल जानकारी पर छात्रों का कम भरोसा होना भी लाजमी है। अगर आप यह वीडियो करियर 16 के यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वीडियो पे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।